दोस्तों, आप लोगों ने लोगों को खर्राटे लेते हुए ज़रूर सुना होगा, लेकिन क्या आप जानते हैं ये जो आवाज़ निकलती है वह कैसे निकलती है सोने के बाद ही? चलिए देखते हैं आज की इस वीडियो में। देखिए, जब हम लोग गहरी नींद में सो रहे होते हैं तो एयरवे के पास मांसपेशियाँ रिलैक्स हो जाती हैं और एयरवे के रास्ते में आ जाती हैं, जिसकी वजह से वहाँ पर वाइब्रेशन होने लगती है और यही खर्राटे का एक कारण बनती है। यदि आप खर्राटे लेते हो और आप उसे छुड़ाना चाहते हो, तो अपनी पीठ के बल ना सोएं, बल्कि दाएँ-बाएँ करवट लेकर सोएं। फिर देखना कुछ ही दिन में आराम मिलेगा। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करना।